हाय फ्रेंड्स, ये देखिए वेस्टर्न का सेट है 32 इंच का। और इसमें फ्रेंड्स साउंड प्रॉब्लम है, जो कि ये किस चीज़ से क्लियर होगा वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। जैसे कि अभी इसको ऑन करते हैं, और ये तो मैंने चेक कर लिया है कि इसके जो स्पीकर डले हुए हैं इसमें, ये वाले, तो ये स्पीकर सही है। और देखिए आप, ये सेट ऑन हो चुका है। ऑन होने के बाद अभी आप देखेंगे कि मैं दूसरे स्पीकर लगा रहा हूँ, तो आप इसका साउंड सुन सकते हैं। पटपटाने का साउंड इसमें आ रहा है। तो इस फॉल्ट में फ्रेंड्स क्या होता है, ये जो अपना ये साउंड आईसी जो लगी हुई है, इसका नंबर है 3118E। तो सबसे पहले साउंड आईसी को चेंज करके और फिर देखेंगे कि साउंड अपना क्लियर होता है कि नहीं होता है। बाकी फ्रेंड्स 90% जो है ये साउंड आईसी आप रिप्लेस करेंगे तो आपका साउंड जो है ओके हो जाएगा फ्रेंड्स। तो अभी सेट को बंद कर देते हैं और इसको जो है एचएमडी मशीन की सहायता से इस आईसी को निकाल कर और रिप्लेस करेंगे, दूसरा लगाएंगे। अगर आपको ये आईसी अगर मार्केट में नहीं मिलता है तो आप किसी भी पुराने बोर्ड में से निकाल कर और लगा सकते हैं फ्रेंड्स। अभी इसको निकालेंगे, इसमें हल्का सा थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे और पेस्ट लगाने के बाद इसको निकालते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये आईसी को मैंने निकाल दिया है इधर से, और इसमें जो है दूसरा आईसी लगाएंगे। तो अभी मैं जो है दूसरे पुराने बोर्ड में से, जो भंगाड़ के बोर्ड होते हैं, उसमें से निकाल कर इसमें लगाऊंगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये वाला बोर्ड है मेरे पास, इसमें से आईसी निकाल कर और उसमें लगाएंगे और फिर मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स साउंड। देखिए फ्रेंड्स, ये आईसी को लगा दिया है, ये आप देख सकते हैं। और ये पुराना आईसी है अपना, और इसके बाद जेब लगाते हैं।